दिक्कत थी आपको, क्या क्या समस्या होती थी बताइए एक बार। हमको चक्कर आते थे, ऊपर देखने से चक्कर आते थे, नीचे देखते थे चक्कर आते थे, हाँ और पेट गड़बड़ रहता था, हाँ। और उल्टी लगती थी। अच्छा, सर में दर्द वगैरह? हाँ, सर में बहुत दर्द रहता था, दिमाग काम नहीं करता था। अच्छा, तो अभी आपके कितने बार यहाँ पे आप आ चुके हैं? 5 बार आ 5 गए। बार। अब ठीक है आप? कोई समस्या हुई इन बीच में? 2 महीने से आपका इलाज चल अब रहा है? पहले से आराम बहुत है। पहले से आराम है? हाँ, अब बहुत। कोई चक्कर वगैरह कुछ तो नहीं आता नहीं, है? चक्कर पेट नहीं। वगैरह गड़बड़ रहता था वो भी सही हो गया? हाँ, पहले से आराम है। पहले से आराम हुआ? हाँ। सर में दर्द वगैरह सब नॉर्मल है? सब ठीक है। चलिए, अब 1 महीने बाद आपको मैंने बुलाया जी। है। ठीक है, थैंक यू।